ऐसे गोबर बन जाएगा ऐसे होता खदके कब लगते हैं। कोई गैस खून के ऐसे देखे हमने खदके। खून के? हाँ खून में कब लगे? जब वो उसमें नहीं, जब हमारे यहाँ लगाते हैं वो ऊपर वो बाल्टी सी टंगी रहती है हॉस्पिटल में, पुड़ पुड़ पुड़। वेलकम बैक टू अनदर डे। तो भैया हनी सिंह से कल आ गए हैं वापस, फ्री की एंट्री। युग है भाई, इंडिया न्यूजीलैंड का मैच चल रहा है। दादी काफी टेंस है, दादी के 2-2.5 करोड़ रुपए लगे हुए हैं आज इंडिया पे। आपको कैसा लग रहा है दादी? आपका प्लेयर आउट हो गया रोहित शर्मा। दादी के अभी 15-20 लाख ही गए हैं, 1-2 करोड़ रुपए। दादी कह रही थी कि अगर पाकिस्तान नहीं खेलती तो मैं इंडिया की तरफ रहती और अगर पाकिस्तान होता तो पाकिस्तानी मेरी टीम है। पाकिस्तान को सपोर्ट करो आप। भाई हम वॉक करने आए थे और अभी इसके पीछे कुत्ता पड़ गया। इसकी इतनी तरी, हम दोनों ना अलग अलग रास्ते पे हो गए। मैंने कहा मैं इससे जा रहा हूँ, तू उससे जा। ऐसी चीख मारी इसने कि, और वो कुत्ता भी डरा। पहले तो मेरा पैर भी मुड़ा, मैं भागता भागता मैंने कहा काट लिया, आज तो रेबीज का इंजेक्शन लगेगा। नहीं लेकिन मैं बच गई, मेरी चीख ने बचा लिया मुझे, वो डर गया डॉगी। पागल में दर्द हो गया पैर में। सही में तभी खाता अलग रास्ते पे मत जा, तू भी एक्सपीरियंस करवा। अलग अलग हमेशा गलत ही। अलग अलग हमेशा गलत। चलो साथ रहो। वॉक के बाद गोलगप्पे। कल ही खाया मैंने, कल ही खाया। क्या भाई तो बहुत गंदा मारा है। ये देखो, ये क्या फेंक रहा है? ये क्या है? गाँव में ठीक है, क्या- गाँव में क्या ये है? ये बिहार में क्या आए है थे ना, इसमें? खचरे खचरे मार के रोटी बड़ी थी यार, बहुत पुरानी। ये भैंस ऊपर गांव में 1.5-2 ठीक है। महीने पुरानी। बेड़ा गांव में ठीक है ये। जूस पे पकड़ियो, फोन पकड़ियो। एक पड़ गया, मजाक से हट के सो जाएगा ही। ओ पत्थर दिए। ये रहा। ये रही सरिया, ये रहा। खाऊंगा फिर इसको। अबे रहने दे पागल, लेके लग जाएगी रिंग। छोटी मोटी लग जाएगी। रुक जा। मैं नहीं चाहता भाई। अबे क्या है हैंडल, इसको इससे डरेगा तू? सैंडल से मैं बैंड गिलहरी की शकल। अबे इससे डरेगा तू? गांव वाले मार इसको। क्या बेल्ट वेल्ट निकाल। अबे उस दिन की स्टिंग पड़ी है, पी ले। ये देखो भाई न्यू फीचर। रुक ना। पूरी सीट सारे लंच बॉक्स है। ये भी चुरा ले, ये भी रख ले, ये भी बेच दियो। स्टिंग पी ले, एक का काम हो जाएगा डाइट का। स्टिंग हाँ ये है नारायणा के, ये बिहार वाले। भोसड़ी का दे ही देता किसी को बहन की। अरे उठा ले यार, इसको उठा के लाइयो कम। अबे नहीं आई फुल पैक। ये देखो इतनी बुरी वो आ गई कि लोगों से पैसे मांग रहे जा जाके। बोले बोल दे नहीं पी ली। अरे जहर है उसमें, जहर है। वही तो अंदर से सोफा ले आ। घोड़ा खाएगा। वेले साडी वेले। हाँ यार बहन टूटी है भाई होटलों में यार, बहुत टाइम लगा दिया। ओहो वाह यार। अबे हैं तो दो ही पहन के। The
next day. गुड मॉर्निंग आप सभी लोगों को। आई होप आप लोग सब बढ़िया होगे। तो भाइयों कल बिल्कुल भी व्लॉग नहीं किया, आज सीधा कॉलेज में आया हूँ, पेपर खत्म हुआ और आज सब फेल है। सब मतलब मजाक नहीं कर रहा, आदि तो फेल होता ही होता है। कब पूछा? ईशान फेल, विनय पास है चीटिंग करके। कब पूछा? तेरे से पूछ रहा हूँ मैं। क्यों बोल रहा है आदि फेल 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 पेड़ दे, सब पेड़ दे। और क्या खा रहा है? तो भी ज्यादा लग रहा है भाई। बाल सही कटवाए हैं तूने, लग रहा है कि कोई गाइस प्रगति मैदान में ईशान भाई का काफी अच्छा एक क्या लगा हुआ है ईशान So को it's a exhibition that is called as Ahar. ये delete कर रहा है। हाँ हाँ मैं बीप मार दूंगा। वो है आज प्रगति मैदान में ना। डिजिटल मार्केटिंग का जाके बेच रहे हो बैंड के। डिजिटल मार्केटिंग का अच्छा वो तो तेरा काम है। मीटिंग करवाता है ये। पैशन तो फॉलो कर रहा हूँ। चलो ऐड चलवा लो टोरे तो शॉर्ट दिलवाता है यार। जितने की तू ब्लॉग की तू स्वाजा की कर रहा है हम कल्याण कर तो इट्स एग्जीबिशन जिसको कहते हैं आहार, ठीक है, हर साल होती है। इट्स अबाउट फूड एंड बेवरेजेस, हॉस्पिटैलिटी, टेंट इंडस्ट्री। हमारा एक है ये क्या करवा लिया दाढ़ी का हाल है। पता क्या लग रहा है? कल टोपी लगा के आया था भाई। काला चलो झाड़ भाई होता है अगर ना कोई भी प्रगति मैदान जाएगा आप मैं ईशान का नंबर डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। और कब तक चल रहा है बता दे डेट। तक है इट्स फ्रॉम 4 to 8 मार्च। इंग्लिश मत बोल, तू नहीं अच्छा लगता। तो भाई आ चुके हैं वापस स्कूटी पे और कॉलेज में ज़्यादा ब्लॉग नहीं किया। आज का पेपर बिल्कुल भी अच्छा नहीं गया, मैं तो फेल हूँ आज के पेपर में। अगम भाई क्या कहना चाहोगे आप? क्या कब खत्म है तेरे पेपर? क्या अबे पेपर कब खत्म? हो गया? आज लास्ट था, लास्ट में फेल है। अभी चांद के बारे में कुछ कह रहा था कि इसकी वाली भी चांद जैसी है, सही बात है नहीं? ऑन कैमरा सबके लिए सबकी चांद वाली है ये चेरी चांद वालियाँ। ओ उशी चलो हमें चला ही ना रहा। अच्छा आंटी है, चल फिर ये क्या हो रहा है ये पीछे? गाइस बहुत तगड़ा वर्कआउट चल रहा है, वर्कआउट करने का मन बिल्कुल नहीं कर रहा है। आओ आओ वार्म अप, आज वार्म अप दिखाया अपना। चलो वार्म अप दिखाते हैं। वार्म अप है ये चलो यार एक्सरसाइज कर ले। चलो आपसे मिलते हैं बाद में, मन नहीं कर रहा आज। जल्दी चार्ज जा। हम मदरफकिंग मिलियनेयर। चल कमा ना कम, पेट देखोगे भाई का। घंटा मार गया ओ निकल गई ऊपर से इतना बड़ा शरीर। गाइस एक मेरी फ्रेंड का कमबैक भी हुआ है जिम में। डालो ना क्यों? भाई ये वर्कआउट हो गया, स्कूटी चला रहे हैं और ज़रा कुछ खाने पीने में भूख लग रही है। मोमोज खाएगा? अगम भाई ये क्या, इसका सिंबल क्या है बताओ तो? अबे तालियां मार रहा हूँ ये नान बना रहे, तालियां बना रहा है। चलो इसके पीछे कोई रीज़न है वो बता नहीं सकते। चलो अरे आ तो जा। रहने दे यार, तबीयत खराब है। तबीयत तो खराब है, ये बता पैसे कितने जीते? रहने दे भाई, किसी घर वाले ने ब्लॉग देख लिया ना। अरे मैं अपनी बात कर रहा हूँ, मैं कितने स्टेक में जीता? जीतता कि हारा? आज कितने हारा? तो इसमें नहीं बता सकते। ओहो स्टंट मार गए हैं, स्टंट मार गए तेरी यार बैंड के लिए मीटिंग आया भाई, मैं बीमार हो रहा। एक तो कौन सा कोड? भाई तेरे को वायु जी जी। गुड मॉर्निंग आप सभी लोगों को। आई होप आप लोग सब बढ़िया हो गए। तो आज हमारे साथ है दादी। दादी अबे बदबू क्यों आ रही है आप में से? ना रखिए मैं कह रही हूँ कि दादी कल बहुत दुखी हुई कि इंडिया जीत गई और ऑस्ट्रेलिया हार गई। आपने देखो सट्टा दादी का ऑस्ट्रेलिया में। दादी काफी मोटा खेलती है, दादी की काफी प्रॉपर्टी है। अगर आप लोगों को जानना है तो मैं सब कुछ बता दूंगा आपको। बिल्डर है दादी। दादी बिल्डर है। नारायणा में सबसे बड़ा नाम चलता तो सिर्फ सविता देवी का। तनवर है, सविता तनवर। चलो भाई मैं जा रहा हूँ बाहर कुछ काम से और आप लोगों से मिलते हैं, काफी छोटे मोटे काम से रिलेटेड।
नोट छापो। देखो भाई आज कहाँ आया हूँ, दिखाता हूँ अगर दिखे तो। एक सेकंड। हाँ, इतना ही काफ़ी है जिनको समझ लो होगा। अपने स्कूल आया भैया, माउंट सेंट मैरी। काम से नहीं आए थे अपने। अरुण सर गए। जिनको नहीं पता अरुण सर कौन है, वो थे हमारे अकाउंट्स के टीचर। सबसे बढ़िया टीचर थे भाई पूरे माउंट सेंट मैरी में। और तो ऐसे से ही थे सारे, वो सबसे बढ़िया टीचर थे। अब बच्चे चले गए तो सारे लोग घर जा रहे हैं, इसलिए बैठे हैं। चलो, यहाँ काम से आया था स्कूल, मैंने कहा एक बार दिखाई देता हूँ, काफ़ी टाइम हो गया। चलो, वैसे स्कूल जाने का मन वापस करता नहीं है। गुड भाई, घर वापस आ गया। अब देखो चुनमुन को कैसे किल्स आते हैं, अभी दिखाता हूँ। चुनमुन सोना, खाना डाल। मुंह पे ऐसा पड़ेगा ना, सीधा हो जाएगा। खाना डालो। चलो, तुमने भी नहीं खाया तो हम तेरे लिए थोड़ी उठना डाल के लाए हैं। ऐड दबाओ। कौन एक तो इतना ज़्यादा जुकाम। यार तो पेट भर गया मेरा वैसे ही। मत कर यार, मत कर, मैं बहुत थक गई हूँ। क्या करा है तुमने? सारी मक्की की रोटी बनाई है मैंने। किसी को भी हाउस मेड चाहिए तो बता देना। निहारिका इज किसी को हाउस हस्बैंड चाहिए तो नहीं, हाउस हस्बैंड नहीं चाहिए किसी को। हाउस हस्बैंड ही है। ओए तू बचपन में बोलता था ना मेरे पापा हाउस हस्बैंड है, क्या बोलता था? कितने ज्यादा लेम लोग हैं। बताओ। मैंने रोडीज में जा रही हूँ मैं। हैं, मैं स्प्लिट फिल्म में मैं वहाँ क्वीन ढूंढूंगा। क्या बोलने वाली थी? कुछ नहीं। आई एक और मैडम, आइए पधारिए। नहीं, बहन ने रोटी बनाई है, सही बनी है। मक्की की रोटी, ये भी बताना चाहिए। वो उन्हें दिख रहा है। ऐसी भी बनती है तो भी बहुत बड़ी बात है। अपने आप बना के दिखा दे तू। सही है भाई, हमें तो भगवान जो दे देंगे हम तो वही खा लेंगे, चाहे जली हुई हो चाहे कैसी फटी फूटी सी हो। चुप रहे, खा। हम तो खा ही लेंगे। फिर इसका ट्रेलर देख। कुछ नहीं देखते हो। काफी क्रिस्प लग रही है। ये देखो। ये मैं देखूंगा। अपने व्लॉग देख रहे हैं। चलो, अक्षत भाई की तबीयत बहुत ज्यादा खराब है। कैसे? ओहो। अक्षत भाई की तबीयत ज्यादा खराब हो गया, भाई को बवासीर हो गया। दर्द हो रहा है क्या नीचे? ज्यादा आते हैं भाई। भाई कुछ नहीं पता कब क्या हो जाए। चल भाई, ये लगता है सारा। चलो क्या हुआ? आजा, हैंडशेक इधर। क्या रहा है? ये जूस वाले भैया का ही है। अभी यहाँ चढ़ गया तो रकम डर गया। 2 मिनट में जा रहे हैं, ये जूस पी रहे हैं। लेकिन एक साइड दबा लीजिए ना। दबा लेते हैं। हाँ तो इज्जत से बात। हाँ ये भैया पहुंचने जाने के लिए रास्ता अपनी जिम्मत। ये सेट है भैया, बता रहा हूँ आपको। वैसे आज पता नहीं प्यार से कैसे बोल रहा है, वैसे तो पता नहीं। गाइस, आपको काफ़ी टाइम हो गया है, आई थिंक 1 साल हो जाएगा। ये गाड़ी आपको याद होगी। ये देखो, ये जो हम भाई ने मारी थी, ये देखो स्क्रू लगे हैं अभी भी। 1 साल हो जाएगा, अभी मिलवाते होगा। ये देखो, ये पूरा क्लिप डाल दूंगा बड़ी। इसलिए तो निकलना भाई। ये अगम सिंह की गाड़ी मॉडिफाई हो रही है। 1 साल तो होने वाला है।
एक्सीडेंट को? अब मार्च में हो जाएगा, मार्च में डाली थी रील पहली। आज भी याद है तेरे को वो जब लगी थी गाड़ी दूसरी के पे? चलो बढ़िया, ओके। नीरज पे पुसो दिल में